कुकू कुकू पानी लग रही हो। कुकू कैसे बात करते हो? कुकू कैसे बात करते? कुकू कुकू सेल्फी कैसे उतारता है? कुकू कैसे सेल्फी खींचते है? कुकू नॉक कैसे करता है? कैसे नॉक करता है? कुकू आप कैसे नॉक करते हो? बबे शोनी शोनी कैसे बात करती है? पेट कैसे बोलते? डॉगी कैसे बोलते? डॉगी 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 कैसे बात करते हैं? बबे मामा मामा को आवाज दे दो। मामा को आवाज दो। मामा कहाँ है? हदिया हदी को आवाज दो। हदिया अज्जू हदिया पेट बुला रहे हैं। हदिया कुकू शोनी कुकू कहाँ पे मेरा बोल छो तुम कहाँ पर है? हमारा अब हलवा बिल्कुल सही बन गया। पानी लग रही हो बेबी, आप पानी लग रही हो। जोनी लग रही हो। चाची लग रही हो। गोगी बेटी लग रही हो। पानी लग रही हो। जोनी जोनी कहाँ कर रही है? कुकी कहाँ कर रही हो? कुकू मैं आगे कहाँ? आगे को आ दिए मामा कहाँ? मामा मामा बबे मामा बबे मामा कहाँ है? मामा को आवाज दिए। वो कर दिया मामा को। वो कैसे करती? आई मेरी जान पार ले मामा। पार का एक पार का चिलचिला भी दे दो। वो कर दो। वो कर दी। कितने पाड़ी लग रही। पोपो डोली लग रहे हैं। पोपो डोली आई मेरा बच्चा मेरी जान। कुकू वो कर दी। वो कर दी। हाथ से मारा ना मैं मेरे बच्चे को। कुकू कुकू कैसे बात करते हैं? चिटिक ले लो। हद अर्जुन का नीचे आप तो छीनेंगे। मामा को धोखा दे रही। ओए देखो मामा दे दो ना मेरे बच्चों को स्टिक। दे दो स्टिक खिलौने है। हम पाड़ी लग रहे हैं। बच्चे ज्यादा भी साथ लग रहे हैं। थोड़ा कुछ लग रहे हैं। पीछे देखना जरा इसके हाथ में बिस्क है। अच्छा लच्चन छीन ले दो। मैं लच्चन छीन रही हूँ। मैं प्यार नहीं करूँगी अब। मामा आपने कौन सा गार्लिक ब्रेड। गार्लिक ब्रेड है। गार्लिक ब्रेड ना ड्रॉवर तुमने ड्राई तो तुमने ऐसे मिक्स कर लेना उसको।